نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل يا الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا آمنت بالله سبح الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آه. ये ना ये थे फुदा। ना कामिल रहनुमा हजरा सबसे पहले आप अहबाब आप और हमारी पीपी -पी एक सौ छियासी की जो क्यादत है पीपी एक सौ पचासी सॉरी जो हमारी पी पी एक सौ पचासी है इनकी क्यादत जो है इनसे माजरत खां हूँ कि हमने जो टाइम हमें दिया गया था उसे हम लेट हो गए तो आप अहबाब की मेहरबानी आपने इंतज़ार किया अल्लाह ताला इस पर आपको अजर अदा फरमाए और पी पी एक सौ पचासी वालों ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुश कर दिया आज ये वर्कर कन्वनशन है ये भाई नाजमे पहला हमारे जो हैं भाई शिशान अक्रम साहब और चौधरी जफरुल्ला साहब इसी तरह अगर मैं सब का नाम लेना शुरू कर दूँ तो काफ़ी टाइम दरकार है तो मैं इन अहबाब से यही गुजारिश करूँगा कि जिस तरह आपने आज ये एक छोटा सा डेमो दिया है और हमारी क्यादत को आपने ये दिखाया है कि पी पी एक वाले जो है वो कभी भी आपको मायूस नहीं होने देंगे हमारे उकाड़ा के नैबी जनाब मोहतरम अहमद शाकर साहब ये जिला उकाड़ा के नैब अबीर है माशा ने अपनी क्यादत के अंदरब को लेके चल रहे हैं अल्लाह तमाम अहबाब को सलामत रखे हजरा

आपको मकान मिलेगा कोई तो ये कहता रहा आपको रोटी मिलेगी कोई तो ये कहता रहा आपको कपड़ा मिलेगा अरे भाई चौहत्तर साल बुजुर्ग है आपको ना ही तो कपड़ा मिला ना ही मकान मिला ना ही रोटी मिली अरे जो आपके पास थी मौजूदा हुकूमत ने तो वो भी छीनने की कोशिश की है बल्कि छीनने की कोशिश किया वो तो छीन नहीं है ये तो सब लूट कर पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं मैं पूछना दे जाता है की रहमतुल्लाह जी आप का लपे जिक्र जो है आपकी क्या सब आ चुके हैं और आपके साथ के नीचे हम तुम्हें बताएंगे तुमने गोलियां भी चलाई हम फिर भी मैदान में रहे हम फिर भी मैदान में रहे और तुमने फोर सजोर में डाला हम फिर मैदान में रहे तुमने पर हम फिर मैदान में रहे तुमने पैसे गति के अंदर हमारे नौजवानों को डाला हम फिर, फिर मैदान में रहे हम तो किसी से डे नहीं

बहुत बड़ी पावर पड़ है जो हलाल है इन्होंने तो सुनो हमें भी पैकेज मिला है और बड्डे मुड़ा जिंदा ना लंबा मुंह ना, ना, ना

मैं अपनी बात नहीं कर रहा हम कायद नहीं हम नौकर हैं हम तो नौकरी करने के लिए आए हैं ये जो तो क्यादत है इनके साय के नीचे रहकर ये भी काम करेंगे ये नहीं कि इलेक्शन लड़ने के बाद इनको वोट मिल गए और ये आकर सरदारी जगाए कि आपने फिर इनके पास आना है और इनसे सवाल करना है कि किसान साहब आप बताओ आप तो काम का अलाइशन हो जाएंगे और ये कायदीन जो हैं ये कभी भी इंशाल्लाह मायूस नहीं होंगे आपकी क्यादत ने आपको पहले मायूस नहीं किया हमारे कायदे मोहतरम को जेब के अंदर रखा इन्होंने और उनको हर हाँ तरह से